हेलो दोस्तों, मेरा पास एक एलईडी लाइट आया है रिपेयर होने के लिए। सबसे पहले हम इस एलईडी को चेक करेंगे। उसके बाद एलईडी का वोल्टेज चेक करेंगे। वोल्टेज रीडिंग 70 से 90 आना चाहिए। इस बल्ब में रीडिंग थोड़ा कम आया क्योंकि ड्राइवर में जो कैपेसिटर रहते हैं इन होने से कैपेसिटर कमजोर हो गया। इस बल्ब को ठीक करने का दो तरीका है। सबसे पहले पूरा बल्ब को खोलना पड़ेगा। ड्राइवर में जो कैपेसिटर लगता है उस कैपेसिटर रिप्लेस करना पड़ेगा। दूसरा है इस बल्ब में जो 9 वाट का एसएमपीएस एलईडी होता है, हम उसको रिप्लेस करके 7 वाट का एसएमपीएस एलईडी लगा सकते हैं। मेरा पास ऑलरेडी 7 वाट का एसएमपीएस एलईडी है, इसीलिए मैं इस बल्ब में 7 वाट का एसएमपीएस एलईडी लगाऊंगी। किसी भी एलईडी बल्ब में एसएमपीएस एलईडी लगाने से पहले हीटसिंक ज़रूर लगा लेना। इससे एसएमपीएस एलईडी जल्दी ख़राब नहीं होता।